हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू एक्स आइडियाज़, जहाँ पे हम बिज़नेस आइडियाज़ के बारे में बात करते हैं। तो बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और जानते हैं आज के बिज़नेस आइडिया के बारे में। तो आज हम जिस बिज़नेस के बारे में बात करने जा रहे हैं उसका नाम है साउंड स्नैप, जिसकी वेबसाइट है soundsnap.com, जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, तो आप उसको जाके चेकआउट कर सकते हो। अब साउंड स्नैप क्या है? तो साउंड स्नैप एक ऑनलाइन साउंड लाइब्रेरी है जिसमें आपको हाई क्वालिटी साउंड इफ़ेक्ट्स और म्यूजिकल लूप्स मिलते हैं, जो कि प्रोफेशनल साउंड डिज़ाइनर्स और म्यूज़िक प्रोड्यूसर्स के द्वारा क्रिएट किए जाते हैं। अब साउंड स्नैप के साथ जो प्रोफेशनल साउंड डिज़ाइनर्स और म्यूज़िक प्रोड्यूसर्स काम करते हैं, उन्होंने काफ़ी फेमस म्यूज़िक और टीवी सीरीज़ के साथ भी काम किया है, जैसे टेनेट, वेस्ट वर्ल्ड, मैड मैक्स, ब्लैक स्वॉन एट्सेट्रा। इससे आप थोड़ा गेस कर सकते हो कि जो क्वालिटी साउंड इफ़ेक्ट की साउंड स्नैप पे मिलती होगी वो कहीं और शायद ही मिल सकती है। साथ ही साथ साउंड स्नैप पे जो साउंड इफ़ेक्ट्स अवेलेबल हैं उनको बड़ी बड़ी कंपनीज़ भी यूज़ में लेती हैं, जैसे नेटफ्लिक्स, टेस्ला, एप्पल, माइक्रोसॉफ्ट, डिज्नी, HBO एट्सेट्रा। अब अगर नंबर्स की बात करें तो साउंड स्नैप पे 28 लाख से ज़्यादा रजिस्टर्ड यूज़र्स हैं और 4 लाख से ज़्यादा साउंड्स अवेलेबल हैं, जो साउंड स्नैप को वर्ल्ड्स मोस्ट वाइडली यूज साउंड इफ़ेक्ट प्लेटफॉर्म बनाती है। अगर स्पेसिफिक नंबर्स की बात करें तो ये इमेज है जो हमें बताती है 2018 में साउंड स्नैप की ग्रोथ के बारे में। तो 2018 में इन्होंने 68,000 नए साउंड्स ऐड किए थे और 1.5 लाख नए कस्टमर्स आए थे। जब मैं साउंड स्नैप के बारे में रिसर्च कर रहा था तो मुझे ये पता लगा कि साउंड स्नैप हमेशा फोकस करता है अपने मार्केटिंग स्ट्रैटेजी में लोगों को ये दिखाना कि साउंड इफ़ेक्ट कितने ज़्यादा पावरफुल हैं आपकी स्टोरी को दिखाने में। बात करें साउंड स्नैप के बिज़नेस मॉडल की, तो इस सब्सक्रिप्शन बेस्ड मॉडल पे काम करते हैं, जिसमें आपको 2 तरीके के सब्सक्रिप्शन ऑप्शन देते हैं। पहला है 6 मंथ सब्सक्रिप्शन, जिसकी कॉस्ट है 149 फॉर 6 मंथ, जिसमें आपको 150 डाउनलोड्स मिलते हैं। और दूसरा है एनुअल अनलिमिटेड, जिसकी प्राइस है $249 पर ईयर, जिसमें आपको अनलिमिटेड डाउनलोड्स मिलते हैं। तो ऑब्वियस सी बात है 95% बंदे एनुअल अनलिमिटेड प्लान ही खरीदेंगे, क्योंकि इसमें उनको अनलिमिटेड डाउनलोड्स मिलते हैं। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। थैंक यू फॉर वॉचिंग। मिलते हैं अगली वीडियो में।